तो हाँ जी दोस्तों, स्वागत है आज के एक और न्यू ब्लॉग में। तो आज के ब्लॉग की शुरुआत होती है ट्रैक्टर के ऊपर से, क्योंकि आज अपन हमारे अंकल जी के साथ मुहर्रम लेने जा रहे हैं। थोड़ी देर में यहाँ पे हम रुकते हैं, उसके बाद ये भाई साहब यहाँ पे मुहर्रम ट्राली में फिल करना चालू कर देते हैं। यहाँ पे भाई ये 2 बार ट्राली में बकेट डालते हैं, इतने में हमारी ट्रॉली फुल हो जाती है और हम ट्रैक्टर को आगे की ओर प्रस्थान कर लेते हैं। भाई साहब यहाँ पे घर पे आके हम मुहर्रम खाली करने लग जाते हैं और मुहर्रम खाली करने के बाद आज की इस वाले ब्लॉग को यहीं पे एंड करते हैं। अगर आपको ब्लॉग अच्छा लगा तो भाई वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना एंड कमेंट को भी एक बार चेक कर लेना। आज के लिए इतना ही, बोलो राधे राधे।